चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। कई बार हमने सुना है लव केयर एंड अफेक्शन, लव एंड अफेक्शन। तो कई बार ये होता है कि यार लव क्या है, अफेक्शन क्या है, दोनों की मीनिंग तो एक है, बट मैं आज आपको इन दोनों के बीच का डिफरेंस बताने वाला हूं। लव यानी होता है प्यार या प्रेम, है ना। जो प्यार और प्रेम होता है ये एक फीलिंग होती है, मैं आपको समझा नहीं सकता, आप समझ सकते हो खुद की फीलिंग से, और मैं अभी आपको डिफरेंस बताऊंगा तो भी आपको समझ में आ जाएगा आप किससे लव कर सकते हो और आपका अफेक्शन किसके साथ है। लव और अफेक्शन अभी आपको क्लियर हो जाएगा। अफेक्शन का मतलब होता है आपका स्नेह, आपका अनुराग। चलिए देखते हैं इसके बीच का डिफरेंस क्या है। जो लव है, लव इज डीपर एंड स्ट्रॉन्गर देन अफेक्शन। लव का जो लेवल है वो डीप है अफेक्शन से और स्ट्रॉन्ग है अफेक्शन से। सेकंड देखिए जो मैंने लाइन लिखी हुई है यहां पे, इससे आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगी मीनिंग। इफ वी लव समवन, अगर हम किसी से लव करते हैं तो वी विल फील अफेक्शन फॉर दैट पर्सन, हमें उस पर्सन के लिए अफेक्शन भी फील होगा। बट वी डोंट लव एवरीवन वी फील अफेक्शन फॉर, बट हम जिससे अफेक्शन करते हैं, जिसके लिए हमारा अफेक्शन है, उससे हम लव नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल के लिए देखिए, मान लीजिए आप कहीं आते जाते हैं और कहीं पर चाय पीते हैं, ठीक है। जो चाय देने वाला छोटू होता है ना, उससे आपको स्नेह है, अनुराग है, लव नहीं है, ठीक है। आपको वो अच्छा लगता है क्योंकि वह आपकी केयर करता है, तो आपको उससे अफेक्शन है, आपको उससे लव नहीं है। आपको समझ में आ रहा है दोनों के बीच का डिफरेंस। और लव आपको किससे, आपकी फैमिली से, आपकी फैमिली से आपको लव है, आपके बच्चों से आपको लव है, ठीक है, आपके दोस्तों से आपको लव है, लेकिन इनके साथ आपका अफेक्शन भी है। बट वो जो चाय पिलाने वाला छोटू है, जो आपकी बहुत केयर करता है, आप चाय पीने जाते हो और आपको वो चाय बहुत ही स्नेह के साथ पिलाता है, तो आपका भी स्नेह उसके साथ में, आप दोनों के बीच में अफेक्शन है, लव नहीं है। तो फ्रेंड्स, ये दोनों के बीच का डिफरेंस है, जिसमें बहुत ज्यादा लोग परेशान थे कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या होता है, मैंने आज क्लियर किया। अब मिलते हैं नए वीडियो में, नए वर्ड्स के साथ, नई पॉजिटिविटी के साथ, नए माइंडसेट के साथ और नई एनर्जी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, बाय बाय, टेक केयर एंड ऑल द वेरी वेरी बेस्ट।